बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू pakdeal.com.pk। फ्रेंड्स, जैसे आपको प्रीवियस हमने एक अपनी वीडियो में आपको बताया था कि फ्यूल कंजप्शन के हवाले से आपको एक वीडियो दिखाई थी। आज हमको अगेन आपको उस गाड़ी के हवाले से बताने जा रहे हैं। कुछ इसमें फ्यूल पर्पस भी होते हैं, कुछ इलेक्ट्रिक पर्पस होते हैं इसमें, जिसकी वजह से गाड़ी मिसिंग करती है। गाड़ी मिसिंग जब करने लग जाती है दोस्तों आपकी, तो आपको मेन चीज़ जो है ना, आपको जो चीज़ें चेक करनी चाहिए फौरी तौर पे, वो आपको आज हम बताने जा रहे हैं। सबसे पहले तो ये है कि दोस्तों, आप फ्यूल जो आप टैंक में डलवाते हैं, आप कोशिश क्या करें कि बिल्कुल एंड ना हो। जिस वक्त बिल्कुल लेवल लो हो जाता है, उसमें अमूमन टैंक में कचरा होता है। जब एंड हो जाता है तो जंप्स के साथ वो कचरा उठता है और पाइपलाइन में फंस जाता है और फ्यूल की सप्लाई रुक जाती है। उसकी वजह से आपकी गाड़ी बंद भी हो सकती है, आपकी गाड़ी मिसिंग भी कर सकती है। दूसरी चीज़ ये है कि आप फ्यूल के हवाले से आप जिस वक्त टैंक में फुल करवाएं, कोशिश किया करें कि फ्यूल इतना एक हो कि बिल्कुल लेवल लो ना हो जाए। उसमें स्टार्टिंग में जिस वक्त पेट्रोल पंप पे जो लड़के टैंक फिल करते हैं, उनको क्या कहा करें कि कोशिश करें कि बिल्कुल स्लोली पहले डालें, क्योंकि अगर वो प्रेशर के साथ डालेगा तो वो जो कचरा नीचे टैंक के में बैठा होता है, नीचे टैंक के बेस में, तो फ़ौरन प्रेशर के साथ उठता है और वो पाइपलाइन में चला जाता है। पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि जब मिसिंग के बारे में जो आपको हम बताने जा रहे हैं दोस्तों, प्रीवियस गाड़ियाँ जो आती थी कार्बोरेटर या पॉइंट सिस्टम होते थी, अभी भी हमारे पाकिस्तान में कुछ गाड़ियाँ ऐसी चल रही हैं जो ओल्ड मॉडल में है, जो पॉइंट सिस्टम है और कार्बोरेटर सिस्टम है। मेन चीज़ ये कि आप सबसे पहले, अगर आपकी गाड़ी मिसिंग कर रही है, उसमें फ्यूल की वजह भी हो सकती है, उसमें इलेक्ट्रिक सप्लाई की भी वजह हो सकती है उसमें आपका आपकी गाड़ी का पॉइंट वीक हो, उस वजह से आपकी इलेक्ट्रिक सप्लाई पूरी नहीं हो रही। या बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि अगर प्लग ख़राब हो जाता है, प्लग शॉर्ट हो जाता है, तो उस वजह से भी गाड़ी मिसिंग करती है। कार्बोरेटर की तरफ अगर आते हैं तो कार्बोरेटर दोस्तों ये होता है कि उसमें ये ब्रीक छोटे छोटे जेट होते हैं, जिसमें से फ्यूल कंज्यूम होता है कार्बोरेटर को, जो आगे जाके सिलेंडर में हेड में जाके जो एयर और फ्यूल कंप्रेस होता है, और एयर के साथ वो आगे स्पार्क प्लग भी लगा होता है, वो स्पार्क देता है, वो कंप्रेस करती है उसको और आगे चलती है। बाज़ औक़ात उसी जेट में भी कचरा आ जाता है, तो वो कचरा आने की वजह से उसमें एक स्लो जेट होता है और एक आम रूटीन में जेट होता है। अमूमन गाड़ी हो या बाइक हो, एक नॉर्मल स्पीड तक इन गाड़ियों में एक जेट काम करता है। अबव 40 जब आप जाएंगे, उसमें सेकंड जेट भी काम करने लग जाएगा, उसका फ्यूल ज़्यादा चलने लगेगा, ज़्यादा आएगा। तो दोस्तों, इसमें अगर स्लो जेट में कचरा आ जाए तो उसमें ये होता है कि आप जिस वक्त गाड़ी से एक्सीलेटर से पाँव उठाएंगे तो गाड़ी फौरी तौर पे गाड़ी बंद हो जाएगी। तो अमूमन परेशान हो जाते हैं कंज्यूमर हमारे जो होते हैं, गाड़ी के ऑनर्स वगैरह के, यार ये गाड़ी को पता नहीं क्या होगी, ये स्लो में बंद हो रही है। तो इसमें कितना बड़ा नहीं इशू होता, ताकि आपको भी इस चीज़ का पता हो मैकेनिक के पास जाके, ताकि आपको ये ना कहें जी आपके कार्बोरेटर ही ख़त्म हो गया है या इस तरह का कोई इशू बना दें। तो आपके इल्म में होना चाहिए स्लो जेट में अमूमन कचरा आ जाता है, जिसकी वजह से गाड़ी स्लो में नहीं रुकती। पेट्रोल चेक कर लेना चाहिए। इसमें पाइप आ रहा होता है बैक साइड से कार्बोरेटर की तरफ, वहाँ से आप फ्यूल चेक कर सकते हैं। अगर फ्यूल सप्लाई सही आ रही है तो इट मीन्स उसके बाद ये होता है कि आप इसका इलेक्ट्रिक सिस्टम जो आता होता है, जो करंट सप्लाई कर रहा होता है प्लग्स को, डिस्ट्रीब्यूटर कप के ऊपर से आप वायर उतारेंगे, आप उसको बॉडी के साथ लगा के सल्फ लगाएंगे और उसके साथ आपको पता चलेगा कि करंट आ रहा है कि नहीं। अगर नहीं आ रहा है, इट मीन्स कि आपके गाड़ी के जो है पॉइंट में फॉल्ट है। ये बेसिक वजह है मिसिंग करने की। दोस्तों, ये चीज़ें इसलिए हम आपको अपडेट करते रहते हैं, ताकि आपको ये छोटे छोटे मसाइल से आपको आगाही मिले और आप मुख्तलिफ मैकेनिक हजरात के पास जाके आपको, ताकि वो लूट ना लें या आपकी जेब हल्की ना कर दें। और छोटा सा फॉल्ट होता है और आपको इतना बड़ा एक इशू बना के आपको बता देते हैं। समटाइम्स ये होता है कि फ्यूल फिल्टर में कचरा आ जाता है, जो प्रीवियस गाड़ियों में आता था। अब तो खैर टेक्नोलॉजी बहुत जदीद हो गई है। प्रीवियस आता था प्लास्टिक का फ्यूल फिल्टर होता, उसमें कचरा भर जाता तो आगे से सप्लाई नहीं आती थी, उस वजह से भी हो सकता है। लेकिन अब जदीद जो टेक्नोलॉजी आ गई, अब इलेक्ट्रिक फ्यूल सिस्टम है, कार्बोरेटर सिस्टम ख़त्म हो गया, अब थ्रॉटल बॉडी है उसमें। तीसरी चीज़ ये है कि EFI सिस्टम में पॉइंट सिस्टम भी ख़त्म हो गया। तो लेकिन करंट वाली कॉइल जो होती हैं वो तो ऑलरेडी अवेलेबल होती है हर गाड़ी में, चाहे जिस पेट्रोल गाड़ी में। उस पर जब करंट की डिस्कनेक्ट हो जाता है उसका, या कम हो जाता है, उसकी रेशो कम हो जाती है, कॉइल वीक हो जाता है, फिर भी गाड़ी मिसिंग करती है।
प्लग वायर अगर कोई ख़राब है आपकी गाड़ी की तो उस वक्त भी गाड़ी मिसिंग करती है। फ्यूल सप्लाई का जहाँ तक सिस्टम है वो इलेक्ट्रिक फ्यूल पंप जो आ रहा है बाज़ औक़ात वो भी ख़राब, उसकी भी एक लिमिट होती है 30,000 या 40,000 किलोमीटर, या समटाइम्स जो अच्छी गाड़ियाँ हैं उसमें 80,000 किलोमीटर तक भी चलते हैं, उनकी एक लिमिट होती है। उसके बाद वो फ्यूल पंप भी एक्सपायर हो जाता है या उसमें कुछ कचरा आ जाता है, उसमें भी कुछ जालियाँ लगी होती हैं जिसमें से आगे फ्यूल सप्लाई नहीं होता। जितने भी इलेक्ट्रिक सिस्टम उसका पंप काम कर रहा होता है लेकिन आगे आपको फ्यूल सप्लाई नहीं करता, इस वजह से गाड़ी मिसिंग करने लग जाती है। थ्रॉटल बॉडी की जहाँ तक बात करते हैं, बाज़ अगर उसमें कार्बन जमा हो जाता है, कार्बन जमा होने की वजह से वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करती है और गाड़ी मिसिंग करने लग जाती है, स्मोक भी देने लग जाती है बाज़ औक़ात। तो थ्रॉटल बॉडी जो है वो आप कह सकते हैं कार्बोरेटर की जगह पे अपने न्यू मॉडल्स में दी गई हैं। और मज़ीद जैसे आपको पता है कि फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम भी होता है। इंशाल्लाह हम आपको नेक्स्ट अपने वीडियो में फ्यूल इंजेक्शन के बारे में बताएंगे और गाड़ी के मिस फायर होने के वजूहात भी बताएंगे। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, पाक डील ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आपको इस तरह की न्यू से न्यू अपडेट्स और वीडियो मिलती रहें। अपने दोस्त अमजद मलिक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।